यही रोकर लगा है मेरा 7,000 रुपये, उसके 4 वायर। इस एक की वजह से मेरा रोकर तक चला गया। तो आप देख लो टोटल बाइक का इंजन सीज हो गया, जैसे मैं कम से कम 10 से 15,000 रुपये लग चुका है। और क्यों लगा है वो मैं आपको। हेलो गाइस, व्हाट्स अप एवरीवन, माय नेम इज वाइस खान, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो गाइस आप अभी देख सकते हो कि हम किस लोकेशन पे हैं। तो गाइस मेरी बाइक में एक छोटी सी प्रॉब्लम की वजह से बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो गई, सिर्फ एक छोटे सा बाइक पे है। जैसे कि आप देख सकते हो ये मेरी बाइक है R15B3 BS4, जो ये मेरा यूट्यूब चैनल है और ये मेरी बाइक है। तो गाइस देख सकते हो, अभी देख सकते हो मेरी बाइक का क्या हाल हो चुका है। मैं इसको बिल्कुल प्रॉपर अच्छे से मेंटेन करके रखता हूँ, लेकिन एक प्रॉब्लम की वजह से इसके ये दोनों रोकर चले गए और इसके वाल चले गए। और मैं आपको बता देता हूँ वो क्या प्रॉब्लम है। गाइस मैं इसको पूरी तरह से मेंटेन रखता हूँ। अभी आगे से आप देख सकते हो इसमें वैसे तो लग चुका है रोकर वगैरह, और मैं आपको बता देता हूँ मेरे रोकर की क्या हालत हो चुकी है। जैसे कि आप देख सकते हो, आपको बताओ इसमें क्या प्रॉब्लम आई थी। ये देख सकते हो अभी जो मेरे पास यहाँ पे जो मेरी बाइक में जो छोटी मोटी प्रॉब्लम थी, मैं छोटी मोटी प्रॉब्लम समझ रहा था, लेकिन भाई बहुत ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम हो गई। तो कभी छोटी प्रॉब्लम को छोटी नहीं समझना चाहिए, दिखा लेना। और आपकी छोटी मोटी प्रॉब्लम आ रही है इंजन से, तो गाइस दिखा लेना, आपका कम बजट में आपका काम हो जाएगा। जैसा कि अभी मैं बता दूं आपको कि मेरा इसमें कम से कम 10 से 15,000 रुपये लग चुका है। और क्यों लगा है वो मैं आपको बता देता हूँ, क्या क्या ख़राब हुआ है। तो गाइस ये पहली चीज़ मैं आपको देखो मैं बता देता हूँ। सबसे पहली चीज़, मैंने बहुत अच्छे तरह से मेंटेन करी थी मेरी बाइक, लेकिन इस पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया था। ये ऑयल फिल्टर है, मतलब ऑयल में लगता है, इससे ऑयल ऊपर आता है पूरे इंजन में। जैसा कि मैं आपको बता दूँ, ये जो आप देख रहे हो ये ऑयल जहाँ पे इस इंजन में ऑयल आता है, वो इसकी ही वजह से ऑयल ऊपर आता है, इसकी ही वजह से ऑयल ऊपर आता है। और ये ही ख़राब हो चुका है। और इसकी वजह से कितनी चीज़ ख़राब हुई है वो मैं आपको बता देता हूँ। और मैं फिर आपको यही कहना चाहता हूँ, आपके पास ये बाइक है तो भाई छोटी से छोटी प्रॉब्लम को सीरियस में लेना, वरना आपके 10-15,000 रुपये बहुत आसानी से इसमें लगने वाले हैं। जैसा मैं बता दूं इसकी वजह से क्या क्या ख़राब हुआ। ये एक चीज़ ख़राब हुई, ये एक चीज़ ख़राब होने के बाद मेरी बाइक का इंजन सीज हो गया। जैसा कि आप देख सकते हो अभी भाई ने कंप्लीट कर चुकी है। अभी हम इसको स्टार्ट भी करके देखेंगे। जैसा कि आप देख सकते हो मेरी बाइक बिल्कुल सीज हो गई थी, इसकी वजह से रोकर भी चला गया था, वाल भी चले गए थे। और क्या क्या रोकर की क्या हालत है मैं आपको अभी बताता हूँ। गाइस ये देखो, आप देख सकते हो ये पूरा का पूरा यहाँ से टूट चुका है, घिस चुका है। इसलिए घिस चुका है क्योंकि ऑयल इंजन में नहीं आ रहा था। ऑयल क्यों नहीं आ रहा था, मैं सोच रहा था कि रोकर में प्रॉब्लम है, ये वगैरह वगैरह प्रॉब्लम है, लेकिन मेन प्रॉब्लम ये थी इसको लगाने के बाद ऑयल ऊपर आता है, लेकिन ये ही सीज हो गया। और इसकी वजह से मेरी पूरी बाइक सीज हो गई। कम से कम ये रोकर लगा है मेरा 7,000 रुपये का, यही रोकर लगा है मेरा 7,000 रुपये, उसके 4 वायर। आपने ये चीज़ तो देख ही ली। और उसकी वजह से और ये भी ख़राब हो चुका है। ये इसको प्लग बोलते हैं शायद, मुझे पता नहीं, तो गाइज़ मुझे इसके बारे में नहीं पता ये क्या। वैसे तो मुझे मैकेनिक ने बताया ये प्लग है, तो भाई ये भी ख़राब हो चुका था। और मैं आपको बता रहा था वाल भी उसकी वजह से ख़राब हो चुके हैं। ये देखो, और गाइस ये देखो, ये पूरे ये 4 के 4 वाल लगते हैं। आपको आपने देखोगे रोकर के पास ये 4 वाल भी घिस चुके हैं। जैसा कि मैं आपको बता दूं, ये देखो ये आप ये वाला देख सकते हो, ये पूरा का पूरा घिस चुके हैं। भाई आप देख लो, ये छोटी सी प्रॉब्लम की वजह से कितनी चीज़ ख़राब हो चुकी है। ये चारों के चारों वाल ख़राब हो चुके हैं, ये रोकर ख़राब हो चुका है, ये ख़राब हो चुका है, और ये ख़राब हो चुकी है। आप देख लो, ये 1 2 3 4 चीज़ सिर्फ इस एक की वजह से मेरा रोकर तक चला गया। तो आप देख लो टोटल प्राइस मेरी इसमें लगी है 10,000 रुपये। भाई रोकर का प्राइस आप पूछ के आना यामा कंपनी में, कम से कम मतलब 7,000 रुपये का है। और भाई ये नया ही लगा है। आप मेरी बाइक की हालत देख सकते हो। वैसे तो अभी ये बिल्कुल कंप्लीट हो चुकी है, कल रात से इसका काम चल रहा है और अभी ये पूरी कंप्लीट होने पे आ रही है। और मैं आपको स्टार्ट भी करके दिखाऊंगा, ये स्टार्ट होने वाली है। तो भाई 1 महीने के बाद हम इसका काम करा रहे हैं। तो गाइज़ 1 महीने के बाद हम इसकी आवाज़ सुनेंगे। और इसमें
एक रापोविक का भी लगा हुआ है एग्जॉस्ट, ये देख सकते हो आप, ये एक रापोविक का भी है। और आप देख सकते हो ये यार बहुत बुरा लगता है यार, बहुत बुरा लगता है भाई। तो भाई जैसा कि आपने देख लिया होगा, तो अभी हम इसको स्टार्ट भी करके दिखाएंगे ये कैसे स्टार्ट होती है। और ये भाई अभी काम कर रहे हैं। और भाई ये पूरा कंप्लीट हो चुका है। तो गाइस आप मेरी बाइक का आपको मेरा यूट्यूब भी चैनल दिख रहा होगा। तो भाई जिसने भी मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो गाइस प्लीज़ जाके सब्सक्राइब कर लो। तुम्हारा भाई आपको पूरी प्रॉब्लम बता रहा है इस चीज़ की। और आपकी भी बाइक में ऐसी कोई प्रॉब्लम है तो भाई जल्दी से जल्दी दिखा लेना, छोटे से छोटी प्रॉब्लम को दिखा लेना, वरना छोटी से छोटी प्रॉब्लम भी आपको बड़ा खर्चा दिला सकती है। आप इग्नोर करोगे तो बड़ा खर्चा आ जाएगा, जैसा कि मेरा आया 10,000 रुपये खर्चा आ चुका है। तो गाइज अब हम इसको स्टार्ट करने वाले हैं, थोड़ा पैकिंग वैकिंग हो जाए फिर हम इसको स्टार्ट करने वाले हैं। करके देखते हैं भाई, चालू करा एक बार। तो ये देख लो गाइज फाइनली अपनी बाइक चालू हो चुकी है पूरी। इसका साउंड भी सुनाते हैं। देख रहे हो गाइज यार, अब थोड़ा फीलिंग अच्छी आई है भाई बाइक चालू होते। अब अपनी बाइक चालू हो गई है। अब अपनी बाइक की फ़िटिंग, जैसे कि अभी जो इसके पार्ट्स है वो सारे फिटिंग कर रहे हैं। अब फिटिंग का प्रोसेस चालू होने वाला है और अपनी बाइक बिल्कुल कंप्लीट है। और इसका टोटल बिल कितना हुआ वो मैं आपको लास्ट में बताने वाला हूँ कितना बिल हुआ। अभी भाई अपन लोकल गैराज में ही करवा रहे हैं, जैसा कि आप देख रहे हो SK शेखर ये हैं, तो मत SK शेखर रिपेयर्स। तो भाई ऐसा कुछ है और ये हैं इस दुकान के ओनर। और तो फाइनली अभी इसके जो ये चालू हो चुकी है बाइक। अब हम इसकी जो पार्ट्स वगैरह है वो अभी हम अपनी बाइक फिटिंग कराने वाले हैं। और गाइज़ मैं सर्विस सेंटर यहाँ पर इसलिए नहीं गया था क्योंकि मैं इसको लेके गया था तो वहाँ पे सीधा मुझे 20 से 25 हज़ार रुपये बताए थे। और भाई यहाँ पे 5-6 हज़ार रुपये में ठीक हो जाएगी, ये मुझे पता है। क्योंकि शोरूम से, सर्विस सेंटर से अच्छा काम ये लोकल गैराज में हो जाता है। और आप देख सकते हो कितना मौसम सुहाना है और भाई हल्की हल्की सी बारिश भी आ रही है। ये देखो हल्की हल्की भी बारिश भी आती है। और जो आप ये मार्केट देख रहे हो ये बाइक मार्केट है भाई, जहाँ पे टोटल सेकेंड हैंड बाइक भी मिलती है। जैसा कि ये खड़ी भाई, अभी बहुत बड़ा मार्केट है। जैसा कि संडे है तो पूरा अभी बंद पड़ा है। अभी तो संडे को अपनी बाइक का काम कर रहा है भाई। तो गाइस अब आप इसकी फ़िटिंग करके फिर एक बार और चालू आपको करके दिखाएंगे यार। अब थोड़ी फीलिंग सही आ रही है भाई, ये देख सकते भाई अपनी बाइक की फ़िटिंग होना अब बाकी है। तो गाइस आप एक बार और स्टार्ट करके देख रहे हैं। और फाइनली अपनी फ़िटिंग स्टार्ट हो चुकी है। जैसे कि अभी ये टैंक कस रहे हैं भाई। तो गाइस इस बाइक की फीलिंग अलग है यार। फेरी जो इसकी अभी फेरी लगने वाली है, आप वीडियो को एंजॉय करें। भाई खूबसूरती ये लगने के बाद बाइक की खूबसूरती और बढ़ जाती है। इसमें बड़ी दिक्कत आती है भाई, 3 बंदे लग रहे हैं। एक तो ये बाइक का ओनर और ये भाई, और ये भी भाई है वैसे तो, ये तीनों ही अपने भाई है। और ये मकैनिक के बाइक का काम करते हैं, इसलिए भाई को अपन ने दिए बाइक सही करने को। और वहाँ शोरूम गए थे तो भाई 25 से 30 हज़ार रुपये कौन देता भाई। तो अब बाइक ओ भाई पूरा इंडिकेटर भी, हाँ तो भाई अपनी बाइक रेडी। तो गाइस लेजेंडरी R15 वर्जन 2, R15 वर्जन 3 खूबसूरत मौसम में और अपनी बाइक और ये चाय के मज़े, और ये अपनी बाइक चाय के मज़े, और ये चाय पीते हुए भाई लोग भी।
वर्जन 3 एंड वर्जन 2। अरे भाई साहब वर्जन 3 सामने और ये बात कर रहे हैं MT-RS लाने की। बाकी पल्सर RS में इतना दम नहीं है यार। पल्सर अच्छा 200 सीसी है यार वो। ये MT की क्यों बोल रहा है मोहसिन? मोहसिन को तो शुरू से MT पसंद है। MT का इंजन, इसका इंजन एक ही तो है। हाँ 155 सीसी। 155 सीसी और ये पल्सर की 200 है, लेकिन यार फिर भी यार। सो गाइस फाइनली अपनी बाइक बिल्कुल रेडी हो चुकी है और ये देख सकते हो अपनी बाइक बिल्कुल रेडी हो चुकी है और ये निकल गई अपनी बाइक। यूट्यूब चैनल बनाओ भाई। तो गाइस फाइनली अपन भी अपनी बाइक की ट्राई लेकर गए। ये वर्जन 2 है और ये वर्जन 3 है। तो गाइस बिल्कुल रेडी हो चुकी है, आप देखो यार। तो गाइस तो मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और यार ये देखो